मान लीजिए कि आप किसी फ्लाइट में विंडो सीट पर बैठकर ट्रैवल कर रहे हैं और अचानक से विंडो टूट जाती है। अब सवाल ये आता है कि विंडो टूटने पर क्या होगा। बड़ी इंटरेस्टिंग जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, जो कमर्शियल फ्लाइट्स होती हैं वे जनरली 30,000 से 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ती हैं और जैसे जैसे हाइट बढ़ती है वैसे वैसे हवा की डेंसिटी कम होती जाती है। इसका मतलब एटमॉस्फेयर प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से हवा में ऑक्सीजन की मात्रा काफी कम हो जाती है, जो कि आपकी हेल्थ के लिए काफी घातक है। इसलिए फ्लाइट के केबिन के अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर से लगभग 2 से 3 गुना ज्यादा रखा जाता है, जिससे केबिन के अंदर बैठे पैसेंजर्स और क्रू मेंबर आसानी से सांस ले सकें। अब अगर इतनी हाइट पर कोई विंडो टूट जाती है तो केबिन के अंदर भरी प्रेशराइज्ड एयर बहुत तेजी से बाहर निकलती है और प्लेन के केबिन में ऑक्सीजन की मात्रा काफी कम हो जाती है, जिससे पैसेंजर्स को सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है।